समझ में नहीं आता, मैं समझाता हूँ। कच करके धप्पा बोल के मैं भागूंगा, तुम मेरे पीछे भागना हो। उधार मांगने के लिए नहीं, धप्पा करने के लिए। अंडरस्टैंड अप? धप्पा। Oh man, they are too fast. Myself धप्पा। ऐसे स्टूडेंट की वजह से मैं स्कूल नहीं जाता। टॉमी भाई, पे अटेंशन इन द क्लास। बंदर गुरु प्लस धप्पा इज इक्वल टू धप्पा रिटर्न। फॉर्मूला याद रहेगा कि चीट बना के दूं? No man, याद रहेगा, सही है। धप्पा। धप्पा कर दिया मैन। अरे नहीं समझा, डेमो दिखाता हूँ, देखो धप्पा। फिर वापस धप्पा करना है। ये धप्पा।